जानवरों के बारे में 3 मजेदार फैक्ट्स। नंबर 1, पृथ्वी का सबसे बड़ा जानवर जिराफ। पृथ्वी का सबसे कम समय तक सोने वाला जानवर है, जो 24 घंटों में सिर्फ 30 मिनट से 1 घंटे तक ही सोता है। जबकि कोआला सबसे ज्यादा समय तक सोने वाला जानवर है, जो हर दिन 20-22 घंटे सिर्फ सोने में ही बिताता। नंबर 2, पशु फिश। ऐसी मछलियों की प्रजाति है जिनके दांत बिल्कुल किसी इंसान की तरह लगते हैं। नंबर 3, फायर हॉक्स। ऐसे पक्षी होते हैं जो जंगल में आग लगाने का काम करते हैं। इन्हें जंगल में कहीं भी थोड़ी सी आग दिख जाए तो ये सूखी लकड़ियों की मदद से उस आग को फैला देते हैं और आग लगने से छोटे जीव अपने बिलों से बाहर निकलते हैं और ये पक्षी उनका शिकार करते हैं।